بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم प्यारे दोस्तों में नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और सिलसिले नबी सल्लल्लाहु सरतुलनबी वसल्लम की इस वीडियो में हम मज़रबिन निजार के दूसरे बेटे इलियास की पुशत से वजूद में आने वाले कबाइल की तफसील देखेंगे जिन्हें कबाइल हिंद भी कहा जाता है गुजशत वीडियो में हमने कैसी कबाइल की तफसील देखी थी जो मुजर के बेटे ख़या सैलान की नस्ल है जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी उनके लिए उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है तो आइए अब अपने मौजू की तरफ आते हैं दोस्तों इलियास बिन मुजर नबी करीम सल वसलम के आबा में सत्रहवें नंबर पर आते हैं इनकी जोजा का नाम खिंदफ था और इनकी नस्ल में आने वाले कबाइल को मजमू तौर पर इलियासी कबाइल या कबाइल खिंदफ कहा जाता है इलियास के तीन बेटे थे जिनके नाम आमिर आमर और उमेर थे इनमें आमिर मुद्रिका अम्र तबिका जबकि उमेर कमा के नाम से मशहूर हुए तो सब खुजा जिसका जिक्र मैं कहतानी कबाइल में कर चुका हूँ बाज़ माहरीने अंसाब के नज़दीक कमा बिन इलियास बिन मुजर की औलाद है वह यह कबीला बनु जुरहम के बाद मक्का पर कमो बेश तीन सौ साल हुक्मरान रहा उसके बाद कुरैश ने इन्हें मक्के से निकाल बाहर किया जिसके बाद ये लोग मक्का के अतराफ़ में मुख्तलिफ वादियों में आबाद हो गए जहूर इस्लाम के बाद सुलहुदिया की रूह से ये लोग मुसलमानों के हलीफ बने जिसके दो साल बाद बनु बकर और क्रैश ने मुआहदा तोड़ते हुए इन पर हमला कर दिया इसके जवाब में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस हज़ार साहबा के साथ मिलकर मक्का पर चढ़ाई कर दी इस तरह ये कबीला फ़तेह मक्का का सबब बना इस कबीले की एक शाख बनमित थी जिसके सरदार की बेटी अमुल मोमिन हज़रत जवेरिया बिन हारिस रजी अल्लाह तह को सल्ला वसलम की सौजियत का शर्फ नसीब हुआ दोस्तों दो बिन अलियास की मशहूर शाखों में बनो तमीम और बनु मुजैना काबिल ज़िक्र है बनो तमीम के लोग नज्द और बहरीन में फैले हुए थे इस कबीले के मशाहिर में मशहूर सहाबी हजरत खबाब बिन अर्त रजी अल्ला जिनका शुमार सबक़िन में होता है जमाने जाहिलियत में कैद हो गए और मक्का में आकर फरोख्त हुए इस्लाम लाने वालों में इनका छठा नंबर था इसी वजह से इन्हें इस्लाम कहा जाता है इस्लाम लाने की पैदाश में कुफार ने इनको मशक़ बना लिया और इन्हें इंतहाई दर्दनाक सजाएं देते थे लेकिन इन तमाम सख्तियों के बावजूद इनकी ज़बान कलम हक़ से न फिरी और इस्लाम पर मजबूती से जमे रहे हिजरत की इजाज़त मिलने पर मदीना तशरीफ ले गए और तमाम गजवात में शरीक रहे दोस्तों इसी तरह बनो तमीम की एक और मशहूर शख्सियत खिलाफत राशद के दौर के अजीम मुस्लिम जर्नल काका बिन अमर हैं जिन्होंने उस दौर की दो अजीम जंगों यानी रूमियों से होने वाली जंग यरमूक और फारसियों से होने वाली जंगस्य में शिरकत की और कुफार की सफ़ों को तहस नहस कर दिया इनकी बहादुरी और शजात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तन ने इराक़ पर लश्कर कशी के लिए खलीफे वक्त हज़रत अबू सिद्दीक रजी अल्लाह अन से ख़त के ज़रिए इमदादी फ़ौज तलब की तो आप अन ने जवाब में एक शख्स काका बिन आमर को भिजवा दिया जिस पर दीगर साहबा को भी तजुब हुआ कि भला एक शख्स से लश्कर को क्या मदद मिलेगी इस पर हज़रत अबू बकरीक रजील्ला ने फरमाया कि जिस लश्कर में का जैसा शख्स मौजूद हो वह शिकस्त से दो चार नहीं हो सकता जबकि एक और रिवायत के मुताबिक हज़रत अबूबकर रजील्ल्हु तन ने इनके बारे में फ़रमाया कि़ा बिन आमर की आवाज़ लश्कर में हज़ार आदमियों से बेहतर है तो सो बनू तमीम की दीगर मशहूर शख्सियात में नबी करीम वसल्लम के सहाबी अकर बिन हाबस रजी अल्ला खिलाफत राशद के दौर के अजीम मदब्बर और साहिबुल हिल्म अहनफ बिन कैस और माजी करीब में जजीर अरब के मशहूर मजहबी रहनुमा और आलम दीन मोहम्मद बिन अब्दुलवाहाब हैं जिनकी तरफ अरब की तहरीक वहाबीत मंसूब की जाती है सऊदी अरब के हुक्मरान खानदान अ सऊद के जद्द आला मोहम्मद बिन सऊद ने इनके हाथ पर बैत की और सऊदी रियासत के क्याम और दीनी तहरीक की नशर वशात के हवाले से आपस में इतहाद और मददा किया इनकी औलाद को सऊदी अरब में अल शेख कहा जाता है और इज्जत वहतराम और रतबे के अतबार से वहाँ अले सऊद के बाद दूसरा दर्जा आले शेख का तस्वुर किया जाता है आले शेख के अलावा जजीर अरब के मशरक़ में खलीज फारस के साहिल पर मौजूद एक छोटे से मुल्क कतर के हुक्मरान खानदान आले सानी का ताल्लुक भी बनो तमीम से है अब हम आते हैं कबीले मुजैन की तरफ दो सौ मुजर में से रसूल सल्लास के पास आने वाले वफूद में सबसे पहला वफ्द कबीले मुजैन का था जो रजब सन पाँच हिजरी में आया आप सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम ने इनसे फ़रमाया कि तुम जहाँ भी रहो महाजरीन में शुमार हो गए लिहाजा अपने इलाके में वापस चले जाओ उस वक्त इस कबीले के सरदार साहब रसूल हज़रत नौमान बिन मुखरन रजील तन थे इसके अलावा इस कबीले के मशाहिर में जाहली अरब का मशहूर और मुमताज़ अरब शायर और साहेब अमालका ज़हैर बिन अबी सुलमा है जो अरब के उन तीन बुलंद पाया शरा में से एक है जिनकी गर्द को कोई और शायर नहीं पहुंच सका इसका बेटा काब बिन जहैर भी मशहूर शायर था इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्साखाना शाार कहे जिस पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म जारी फ़रमाया कि काब जहां भी मिले उसे कत्ल कर दिया जाए इसके भाई बुजैर बिन जहैर इस ऐलान से बहुत घबराए और काब को लिख भेजा कि अब तुम्हारे बचने की सिर्फ यही सूरत है कि इस्लाम कबूल करके सल्लल्लाहु सल्ला वसल्लम की खिदमत में पेश हो जाओ क्योंकि आप वसल्लम ऐसे शख्स की तोबा कबूल फरमा लेते हैं चुनाचे उसने ऐसा ही किया और मर्जद नब्बी में रसूल सल्ला वसम के दरबार में हाजिर होकर इस्लाम कबूल किया और अमान का तालिब हुआ आप सल्हु वसम ने उसे माफ़ फरमा दिया और शरफ़ियत अता फ़रमाया इस पर काप बिल जहैैर रजी अल्लान ने आप सल्ला वसलम की शान और मदह में एक कसीदा कहा जो बहुत मकबूल हुआ इस कसीदे को कसीदा बुरदा शरीफ कहते हैं दोस्तों बुरदा अरबी में चादर को कहते हैं और चूँकि इस कसीदे के जवाब में आप सल्हुह वसम ने ख़ुश होकर काब को बतौर नाम एक चादर अता फरमाई थी लिहाजा इस नस्बत से इसे कसीदे बुरदा कहा जाता है हज़रत अमर मावी और रजी अल्ला ने अपने ज़माने में ये चादर काप की औद से बेश़ कीमत रकम पर ख़रीद ली उसके बाद इस चादर को अम्बी और अब्बासी खलफा ईदैन के मौका पर अपने ऊपर ओढ़ कर निकलते थे लेकिन ये बात जहन में रखें कि ये कसीदे बुरदा उस कसीदे से अलग है जो हमारे यहाँ मशहूर है और जो कुछ इस तरह है मौलायाबी दोस्तों अगरचे ये कसीदा भी इस्लामी दुनिया में नहायत मशहूर और वरूफ़ है लेकिन इसके खालि काबिन जहर नहीं बल्कि सातवीं सदी हिजरी के एक मिसरी शायर इमाम बसरी हैं। जिन्हें इस कसीदे पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज्यारत हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पर अपनी चादर डाली जिससे ये उस कोड़ की बीमारी से भी तंदुरुस्त हो गए जिसमें ये मुब्तला थे वह आलम दोस्तों इलियास बिन मुज़र के बेटे मुद्रिका के जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद में शामिल हैं दो बेटे हुए जिनके नाम हुजैमा और हुज़ैल हैं इनमें हुज़ैल से बनू हुज़ैल मशहूर हुए जिसकी आगे कई शाखें हुईं इस कबीले में कई शरा हुए इन्हें अरबों में सबसे ज़्यादा फसी समझा जाता था मशहूर है कि कुरान पाक अरब की सात लगात पर नाजिल हुआ उन सात लगात में एक लगत बनु हुजैल की है इस कबीले की मशहूर शख्सियत मशहूर सहाबी रसूल कारी और महदिस हज़रत अब्दुल्लाबन मसूद रजी अल्लाह तन हैं जिनका शुमार अवलिन साहबा में होता है आप इल्म फजल के लिहाज से तमाम दुनिया इस्लाम के इमाम तस्लीम किए गए नबी करीम अलैहि वसल्लम के हमरा तमाम मशहूर गज्वात में शामिल रहे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ुदाम ख़ास में शामिल थे साहब कराम रजी अल्लाह ने इनको हजूर के बिस्तर में और वज़ू के पानी वाले का मुजज़ खिताब दे रखा था सहाबा में कुरान पाक के सबसे ज़्यादा आलिम थे बुखारी शरीफ की एक हदीस है कि आप अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुरान चार आदमियों से सीखो अब्दुल्लाबन मसूद सालिम, मुआज़ बिन जबल और उबई बिन काब रजी अल्लाह से बारगाह नबूवत में खास तकर्रब और नबी करीम सल्हुस के मामूल के बारे में वसी मात के बावजूद हदीस रिवायत करने में हद दर्जा एहतियात फरमाते थे हजरत उमर रजील् तन के दौरे खिलाफत में कोफ़ा के काजी मुकर्रर किए गए और कई साल इस अहदे पर फायज रहे नीज तलीम दीन के साथ साथ मसाए फ़िक और अपने इसहादादात की तरवीजो इशात की इनकी दर्स में बड़े बड़े अहले कमाल संद फजीलत लेकर निकले आपका शुमार उन सहाबा में होता है जो फ़ि के मोसस और बानी समझे जाते हैं बिलखसूस फ़िकफी की इमारत तमाम तर हज़रत अब्दुल्ला अपने मसूद रजी अल्लाह तम ही के संगसा पर तामीर हुई दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इन बनु असद और बनु के नाना की तफसील देखेंगे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी कस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगा कीजिएगा मैं आपका मशकूर रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लामक वरह वबरक